घुटना दर्द होना, घुटने में सूजन होना, ऑस्टियोआर्थराइटिस होना, ऑस्टियोपोरोसिस होना, घुटने में साइनोवियल फ्लूइड का कम हो जाना जिसके कारण से घुटने में कट-कट की आवाज आती है, उसके लिए बहुत इफेक्टिव ट्रीटमेंट। अपने हाथों से घुटने को इस प्रकार से हम रबिंग करते हैं 8 से 10 बार इस प्रकार से। फिर अंगूठे उंगली को इस प्रकार से रखना है और जो नी कैप है उसके चारों तरफ हमें इस प्रकार से रोटेट करना है। उसके बाद जो नी कैप है उसको अपने अंगूठे से हमें इस प्रकार से मूव करना है, पास पास पॉइंट बनाने। घुटने में फ्लूइड कम हो गया है जिसे साइनोवियल फ्लूइड बोलते हैं या आम भाषा में गिरिस बोलते हैं, जिसके कारण से घुटने में गैप आ जाता है, बोन्स आपस में रगड़ खाने लग जाती है, उसके लिए बहुत इफेक्टिव ट्रीटमेंट। फिर अपने हाथ से यानी कि हथेली से नीचे से ऊपर की ओर मसल्स को खींचना, हल्का सा जर्क देना होता है, पास पास पॉइंट बनाने इस प्रकार से। फिर पेशेंट के पैर को इस प्रकार से रखना है। यहां पर हम 2 पिल्लों का इस्तेमाल करते हैं। पैर हमें यहां पर रखना है सपोर्ट के लिए, इस पर प्रेशर नहीं है, केवल सपोर्ट के लिए। दूसरे पैर से नीचे से ऊपर की ओर इस प्रकार से चलना है। 5 से 6 पॉइंट हमको बनाने होते हैं पास पास। अभी ये पैर